जापान के लोग अपने घरों में पाइप के बजाय ऐसे रेन चेन क्यों लगाते हैं, और इसके पीछे काफी ज्यादा रीजंस हैं। जापान के लोगों को पाइप के बजाय ये रेन चेन लगाना काफी ज्यादा सस्ता और आसान पड़ता है, और जब बारिश में पानी इससे गुजरता है तो वो देखने और सुनने में भी काफी ज्यादा ही अच्छा लगता है। और सबसे बड़ा रीजन ये है कि इन पाइपों में ब्लॉकेज का दिक्कत हो जाता है। कुछ समय में इनमें कचरा भर जाता है और ठंडियों में इनमें बर्फ जम जाती है, जिसकी वजह से उन्हें काफी ज्यादा दिक्कत होती है और घरों में सीलन देखने को मिलता है। मगर इन रेन चेन में ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ना ही ब्लॉकेज की दिक्कत होती है और ना ही बर्फ जमने की दिक्कत होती है। इन्हीं रीजन की वजह से जापानीज पाइप के बजाय ये रेन चेन लगाना काफी ज्यादा प्रीफर करते हैं। बाकी आप इसके बारे में क्या सोचते हो नीचे कमेंट सेक्शन जरूर बताना।